हेलो बच्चों। आई होप आप बहुत अच्छे से होंगे और पढ़ते भी होंगे और गोदी शिक्षा चैनल की सारी वीडियोस को देखते भी होंगे। आज जो है हम इंग्लिश का लेटर करेंगे एल। क्या है लेटर? एल। और इसका साउंड जो है फोनेटिकली जो हम इसको बोलते हैं वो बोलते हैं इल इल। ठीक है, तो इसकी इमेजेस को देखकर इसका उसको फोनेटिकली बोलने से पहले हम एक बार रिकैप कर लेते हैं कि हमने जो लास्ट के लेटर्स पढ़े हैं उनके साउंड हमें क्या याद हैं। चलो एक बार रिकैप करते हैं। हमारा फर्स्ट लेटर है ए। ए और इसको हम फोनेटिकली बोलते हैं एह एह। नेक्स्ट लेटर है हमारा बी। बी और इसका हम फोनेटिकली बोलते हैं बा बा। नेक्स्ट लेटर है हमारा सी। सी और इसको क्या बोलते हैं? ख ख ख। नेक्स्ट लेटर हमारा डी। डी और इसको हम फोनेटिकली बोलते हैं ड ड। नेक्स्ट लेटर है हमारा ई। ई और इसको हम फोनेटिकली बोलते हैं एह एह एह। नेक्स्ट लेटर है हमारा एफ। एफ और इसको कैसे बोलते हैं? नेक्स्ट लेटर है हमारा जी और जी इसको बोलते हैं ग ग। नेक्स्ट लेटर है हमारा एच। एच इसको बोलते हैं। नेक्स्ट लेटर है हमारा आई। आई ठीक है, और इसको हम फोनेटिकली बोलते हैं ए ई ई। नेक्स्ट लेटर है हमारा जे। जे और इसको हम फोनेटिकली बोलते हैं जा जा। नेक्स्ट लेटर है हमारा के। के और इसका हम फोनेटिकली बोलते हैं ख ख। जैसे हमने सी का बोला था। आज जो हमने लेटर सीखना है वो हमारा लेटर है एल। एल और इसको हम फोनेटिकली बोलते हैं इल इल। अब पिक्चर्स देखते हैं इसकी। लाइट, एल फॉर लाइट। एल फॉर लैम्प। लैम्प। एल फॉर लिप्स। लिप्स। एल फॉर लेमन। लेमन। एल फॉर लॉलीपॉप। लॉलीपॉप। L for lamb. Lamb. L for leaf. Leaf. ठीक है, अब हम देखते हैं इस ML लेटर को लिखते कैसे हैं। ये देखिए, पहले हम खींचेंगे स्टैंडिंग लाइन, खड़ी हुई लाइन, और फिर खींचेंगे एक स्लीपिंग लाइन। स्टैंडिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन, ये बन गया हमारा लेटर एल। स्टैंडिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन। ठीक है, लेटर एल और इसका साउंड है इल इल। ठीक है, आप इस वीडियोस को बार बार देखिए और जो आपको बुक मिली है स्कूल से उसको रीडिंग करिए। बाय।